हेलो दोस्तों, क्या आपने कभी गौर किया है कि भारतीय रेल की ट्रेनों में गेट के करीब की खिड़की में बाकी खिड़की की तुलना में ज़्यादा रोड होती है? क्या आप इसके पीछे का कारण जानते हैं? अगर नहीं तो चलिए जानते हैं। दरअसल ये एक्स्ट्रा रोड चोरी रोकने के लिए दी जाती है। ट्रेन की ऊंचाई प्लेटफॉर्म से ज़्यादा होती है और चोर दूसरी खिड़कियों से आसानी से चोरी नहीं कर सकता है, लेकिन दरवाजे के पास वाले खिड़की पर झपट्टा मारकर उतरा जा सकता है और चोरी भी की जा सकती है। इसीलिए ट्रेन के गेट के सामने वाली खिड़की पर ज़्यादा रोड दी जाती है। क्या यह बात आपको पता थी? नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही बेल आइकन को भी ऑन कर लें ताकि आपको हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद।